हेलो दोस्तों, आज एक क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे डिफ्लेक्शन ऑफ बीम का। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या बोला गया है? क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक ए बी सी डी एक मेंबर है। ठीक है, उस पर लोडिंग कंडीशन इस तरीके से है कि ए पॉइंट पर एक 10 किलो न्यूटन का फोर्स डाउनवर्ड साइड लग रहा है। ठीक है, और सी पॉइंट पर एक रोलर सपोर्ट है एंड डी पॉइंट फिक्स्ड है। तो इस कंडीशन में हमसे सी पॉइंट पर रोलर सपोर्ट की वजह से कितनी रिएक्शन आएगी, उस रिएक्शन का फोर्स हमको फाइंड आउट करना है। ओके, तो देखते हैं कैसे फाइंड आउट करते हैं। नेक्स्ट, अब बेसिकली मेरा इस स्लाइड में समझाने का मकसद ये है कि ये जो बीम पर फोर्स लग रहे हैं वो बीम को किस तरफ ले जाने की कोशिश करेंगे, मतलब फाइनल से बीम का क्या होगा वो हम समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं कि इस फोर्स ए को फोर्स बी पर पॉइंट बी पर ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ठीक है, तो आपने पढ़ा होगा इससे पहले कि कैसे हम फोर्स को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर ट्रांसफ़र करते हैं। उसके लिए क्या करते हैं, जिस पॉइंट पर भी हमको ट्रांसफ़र करना होता है वहाँ पर जितना जितना ये फोर्स है उतना दोनों तरफ इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगा देते हैं। ठीक है, तो मैंने बी पॉइंट पर 10 किलो न्यूटन का फोर्स लगा दिया। अब मुझे देखिए ये फोर्स यहाँ ट्रांसफ़र करना था तो ये ट्रांसफ़र हो गया, बचा क्या, दिस फोर्स एंड दिस फोर्स। सो ये फोर्स देखिए आपका एक कपल फॉर्म कर रहे हैं। ठीक है, जिनके बीच की डिस्टेंस क्या है 2 मीटर। सो इसमें कपल का मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा 10 इंटू 2 किलो न्यूटन मीटर। सो ये देखिए बी पॉइंट पर एक डाउनवर्ड साइड में 10 किलो न्यूटन का फोर्स आ गया, दूसरा 20 किलो न्यूटन मीटर का एक मोमेंट आ गया। ठीक है, अब इस सॉरी ये रोलर सपोर्ट है, ये पिक्चर में गलत आ गया है। ठीक है, तो ये इस रोलर सपोर्ट को भी मैं हटाना चाह रहा हूँ, इसको फोर्स के फॉर्म में लेके आता हूँ। तो रोलर सपोर्ट का मतलब क्या है, यहाँ पर एक रिएक्शन देना। ठीक है, तो अगली फिगर में आप देखिएगा, फिगर नंबर 3 में देखिए ये दोनों फोर्स हो गए, ये आपका रिएक्शन आ गया रोलर सपोर्ट की जगह। ठीक है, तो अगर अब इसमें जो डिफ्लेक्शन होगा तो फाइनली किस तरीके से बीम डिफ्लेक्ट करेगी, सी पॉइंट तक स्ट्रेट लाइन रहेगा, उसके बाद डिफ्लेक्शन आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि सी पॉइंट पर आपका रोलर सपोर्टेड है तो ये इसको डिफ्लेक्ट होने नहीं देगा। ठीक है, यही बस हमारा कॉन्सेप्ट है, इसी को यूज करके हम फाइंड आउट करेंगे कि कैसे हम क्वेश्चन सॉल्व करें। ओके, सो नेक्स्ट स्लाइड में देखिए, अगर ये सी पॉइंट पर जो रोलर सपोर्ट था वो रोलर सपोर्ट नहीं होता तो बीम किस तरीके से डिफ्लेक्ट करती, इस तरीके से डिफ्लेक्ट करती, मतलब सी पॉइंट पर भी डिफ्लेक्शन आता। ठीक है, और अगर नहीं है तो क्या हुआ, सी पॉइंट तक हमारा स्ट्रेट है, उसके बाद डिफ्लेक्ट किया है। ठीक है, अगर ये इस पर रोलर नहीं होता और यहाँ क्या होता, मोमेंट होता, तो वो केस ये होता, तो उस केस में किस तरीके से डिफ्लेक्ट करता बीम, इस तरीके से डिफ्लेक्ट करता। ठीक है, मतलब इधर आता। तो कहने का मतलब मेरा क्या है, इसको इसको और ये वाले केस को अगर आप कंबाइन करते हैं, ठीक है, तो कौन सा क्या आएगा आपको फाइनल, ये जो कि आपका क्वेश्चन में गिवन कंडीशन है। मैंने इसको दो पार्ट में बांट दिया। ठीक है, बेसिकली यही किया है। सो मैं क्या कह सकता हूँ कि इस केस में जो डिफ्लेक्शन होगा और इस केस में डिफ्लेक्शन होगा, इनका रिजल्टेंट डिफ्लेक्शन जो होगा 0 होगा, मतलब एक दूसरे को काउंटर करेंगे वो। ठीक है, सो इसी कॉन्सेप्ट को हम यूज करेंगे और क्वेश्चन में रखेंगे तो हमको आरसी की वैल्यू मिल जाएगी। देखिए जैसे कि मैंने देखिए ये और इसको मैंने कंबाइन किया तो मुझे फाइनल मिल गया जो मेरे क्वेश्चन में था। तो मैं इस केस में डिफ्लेक्शन, ठीक है, इस केस में डिफ्लेक्शन प्लस इस केस में डिफ्लेक्शन इज इक्वल टू दिस। ठीक है, तो यहाँ पर आपका सी पर डिफ्लेक्शन क्या है 0। ठीक है, और यहाँ देखिए एक न्यूट्रल पोजीशन के इस तरफ डिफ्लेक्ट कर रहा है, एक न्यूट्रल पोजीशन के इस तरफ डिफ्लेक्ट कर रहा है। सो इन दोनों का हम डिफ्लेक्शन, एक को पॉजिटिव लेंगे तो एक को नेगेटिव लेंगे। सो नेट डिफ्लेक्शन एट पॉइंट सी जो कि इस केस में इज इक्वल टू 0। सो डिफ्लेक्शन ड्यू टू मोमेंट दिस केस एंड डिफ्लेक्शन ड्यू टू रिएक्शन दिस केस इज इक्वल टू 0। सो देखिए मैंने लिखा है डिफ्लेक्शन ड्यू टू आर सी, डिफ्लेक्शन ड्यू टू बेंडिंग मोमेंट जो कि मैं माइनस ले रहा हूँ इज इक्वल टू 0। सो आर सी इज इक्वल टू आर एम। अब हमको पता करना है कि आर सी और आर एम हम कैसे लिखेंगे। ठीक है, तो आपने पढ़ा होगा कि कैंटिलीवर बीम में डिफ्लेक्शंस,
ठीक है। तो कैंटिलीवर की ये स्टैंडर्ड इक्वेशन है। जब भी कैंटिलीवर बीम में कोई कंसंट्रेटेड पॉइंट पर कोई लोड लगता है तो उसके लिए डिफ्लेक्शन, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन की इक्वेशन होती है 3PL/3 EI। ओके, ठीक है। तो इसका यूज करेंगे। दूसरा क्या है, जब भी किसी कैंटिलीवर बीम में कोई बेंडिंग मोमेंट, ठीक है, काम करता है तो उस केस में उसका मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होता है ML²/2EI। ओके, सो इसको हम यूज करेंगे। फर्स्ट केस ये वाला RC वाला, तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा। तो इधर P मतलब RC, तो RC, ठीक है। L मतलब जिस पॉइंट पर फोर्स लग रहा है उतनी ही लेंथ हमको लेनी है, ठीक है। तो ये लेंथ हमने देखा था, हमारा क्या था 3, तो 3/2 / 3I इज इक्वल टू 20 इज बेंडिंग मोमेंट, ठीक है। तो यहाँ M मोमेंट, तो इस केस में हमारा मोमेंट है, मोमेंट की वैल्यू कितनी थी 20 किलोमीटर, पिछली स्लाइड में हमने कैलकुलेट किया था, इनटू L। तो जिस पॉइंट पर हमको डिफ्लेक्शन लेना वहाँ तक की डिस्टेंस लेंगे हम। सो दिस इज योर L इन दिस केस। सो 3/2 EI। अब इसको हम सॉल्व कर लिए, ठीक है। EI गॉट कैंसिल, इसको मल्टीप्लाई कर दिए तो 2 इंटू RC इंटू 27 इज इक्वल टू 3 इंटू 20 इंटू 9। सो RC इज इक्वल टू, आप कैलकुलेशन के बाद आपको मिल गया 10, ठीक है। गॉट इट। सो इस तरीके के ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार गेट में इस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। और स्टिल आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए उसको। अगर ये लेक्चर आपको अच्छा लगा हो, ये सॉल्यूशन अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम बहुत सारे ऐसे वीडियो आपके लिए बनाते रहेंगे। थैंक यू।